तो दोस्तों आज हम आपके साथ ऐसी रेसिपी शेयर करने वाले हैं जिसके सेवन से आप पुराने से पुराने खांसी सर्दी को भी दूर कर सकते हैं। यदि आपके गले में खराश है, आपका नाक में जलन है या बच्चे काफ़ी परेशान है सर्दी खांसी से, इसके एक पीस के सेवन से आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएगी। तो दोस्तों इसे हम 3 चीज़ों से बनाएंगे और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। ये 3 चीज़ों से बन जाता है। एक कटोरी हम लिए हैं छिलका उतार के लहसुन, और हाफ कप लिए हैं गुड़, और 1 कप लिए हैं दूध। आप चाहें तो अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप क्वांटिटी ज़्यादा भी कर सकते हैं। इधर हमने कढ़ाई लिया है, इसमें सभी दूध को हम डाल देंगे और एक उबाल आने तक इसे हम पकाएंगे। तो देखिए इसमें उबाल आ गया है। आप सभी लहसुन को हम इसमें डाल देंगे। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन दबा दें। तो इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो देखिए काफ़ी हद तक दूध हमारा सूख चुका है। अब इसमें हम जो गुड़ है उसे भी डाल देंगे और अब इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे ताकि हमारा जो दूध है तले से चिपके ना, जले ना। दोस्तों अगर आप इसे एक बार बना लिए तो फिर तो आप इसे बार बार बनाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है और इसका टेस्ट भी बिल्कुल मावे जैसा ही लगता है। इसी तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे। तो देखिए दूध काफ़ी सूख चुका है और जो हमारा लहसुन था वो भी अच्छे से सीज चुका है। अब पलटा की मदद से इसे हम दबाते हुए मसलेंगे। तो देखिए हम सभी को अच्छे से मसल लिए हैं। ये बिल्कुल मावा के फॉर्म में आ गया है। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। दोस्तों इसे बच्चे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। बच्चे इसे इतना पसंद करते हैं कि इसे कहीं छुपा के रखना पड़ता है और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसे लहसुन से बनाया है। तो दोस्तों इसे हमने एक प्लेट में निकाल लिया है। ये ठंडा भी हो चुका है। अब अपने हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे जिससे चिपके न हाथों में, और छोटे छोटे आकार का हम पेड़ा या लड्डू बनाएंगे। आपसे जितना छोटा हो सके आप इसे बना लेना। तो इसी तरीके से हम सभी को बना लेंगे। आपको सुबह सुबह सिर्फ 1 लड्डू खाना है और रात में सोने से पहले 1 लड्डू खाना है। देखना दोस्तों आपको काफ़ी ज़्यादा आराम लगेगा, खांसी भी बंद हो जाएगा और जो सर्दी है वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी। तो देखिए हमने सभी को अच्छे से बना लिया है। ये बिल्कुल सॉफ्ट है। तो चलिए इसे तोड़कर दिखाते हैं आपको। देखिए ये बिल्कुल मावा का लड्डू जैसा लग रहा है, जैसे लग रहा है पेड़ा ही है। तो दोस्तों आप इसे बना कर रख सकते हैं फ्रिज में, और खाने से कुछ देर पहले आप इसे बाहर निकाल लेना। दोस्तों क्या ये रेसिपी आपको पहले से ही पता है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन दबा दें। धन्यवाद।